तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि कॉमेडी में जो साउंड ऐसा लगाते हैं वो कहाँ से लाए। चलिए इस वीडियो में आज पूरा डिटेल से बताएंगे। उससे पहले फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर दो, अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आना है आपको गूगल पर, सर्च करना है मियान स्टैन को सर्च कर देना है। फिर इस वाले वेबसाइट पे जाके यहाँ पे आपको ढेर सारा कॉमेडी साउंड मिल जाएगा। आप चाहे तो यहाँ से सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं।